नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। ये हम बिहार में जा रहे हैं, सिलीगुड़ी से अररिया। बिहार के अंदर ये नया रोड बन रहा है, पानी की टंकी होते हुए। बहुत बढ़िया रोड है। देखिए क्या हरियाली है साइड में। ये देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कैसा है ये रोड। बहुत अच्छा रोड है। रोड शॉर्ट भी है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट है, 40-50 किलोमीटर शॉर्ट है। बहुत बढ़िया, बिहार सरकार ने अच्छा रोड बनाया हुआ है। ये सामने कितना हरियाली है, देखिए सामने कितना हरियाली है। देखिए सामने टोल टैक्स आ रहा है, 1 किलोमीटर है अभी। ऐसा रोड हो तो टोल टैक्स देने में मजा आता है, गाड़ी चलाने में मजा आता है। बहुत बढ़िया है ये रोड। ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए, और जिस भाई ने आना हो तो अररिया से सिलीगुड़ी शॉर्ट पड़ता है। ये सामने टोल टैक्स आ रहा है, ज़्यादा बड़ा टोल टैक्स नहीं है, 300-400 का है। और कमेंट करके बताइए कैसा ये रोड है। हरियाली साइड में देखिए, हरियाली क्या मज़ा है, बहुत अच्छा है। ये गाड़ियाँ खड़ी है यहाँ पे, सामने टोल आ गया, टोल टैक्स। बहुत अच्छा टोल टैक्स है। स्पीड ब्रेकर बनाए हुए हैं यहाँ पे। इतना अच्छा रोड है, देखिए बढ़िया है। बहुत अच्छा है ये। अभी शुरू नहीं किया हुआ है, आगे इसने बनाया हुआ पुराने वाला टोल टैक्स है, वो चल रहा है अभी। इसको बंद करेंगे, इसको शुरू करेंगे। ये कांटा भी है यहाँ पे, देखिए आगे से गाड़ी और लोड है, गाड़ी से आ रही, माल